कुछ बिल्लियां दिन भर सोती हैं, लेकिन ये तो हिप हॉप हीरो है। ये किचन में खाना पकाती है और सब कुछ खुद ही चट कर जाती है। फिर पियानो बजाती है और गाती है। सब बच्चे तालियां बजाते हैं। जब स्केटबोर्ड पर निकलती है तो लगता है जैसे सुपर हीरो बिल्ली बन गई हो। ये सिर्फ बिल्ली नहीं, ये हंसी, शरारत और जादू की मशीन है, जहां हर दिन एक नई एडवेंचर है।